हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज एक बच्चों का डे 48। ये देखिए, ये तो बहुत ज़्यादा बड़े हो चुके हैं। लगता है ये कुछ ही दिनों में उनके चले जाएंगे। ये देखिए, इनमें जो छोटा ये वाला है, बड़ा ये वाला है। हमने इनसे 50 दिनों में कुछ सीखा है कि जो बड़ा भाई है वो अपने भाई को प्रोटेक्ट करता है और मेरा भाई मारता लेता है। गाइस, इन सब के लिए एक लाइक ठोक दो।